स्नोरिंग के कारण और उपाय जाने कैसे सुधारें अपनी नींद। स्नोरिंग एक ध्वनि है जो नींद के दौरान होती है, अक्सर वायुमार्ग में रुकावट से। नाक में जाम, सोने की स्थिति और जीवनशैली के कारण स्नोरिंग बढ़ सकती है। स्वस्थ वजन बनाए रखना, सोने की स्थिति बदलना और ह्यूमिडिफायर का उपयोग करें। बेहतर नींद के लिए शांत वातावरण बनाएं और नियमित सोने की आदतें अपनाएं। अगर स्नोरिंग लगातार हो रही है तो डॉक्टर से सलाह लेना महत्वपूर्ण है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और स्वस्थ नींद की ओर बढ़ें।